ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਫੀਲ ਪੰਜਾਬੀ ਅਤੇ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਸ਼ੋਅ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਨਵੇਂ ਸ਼ੋਅ ਦੀ ਜੋ ਨਾਮ ਹੈ ਜੀ, ਜੇ ਸਰਕਾਰਾਂ ਚੰਗੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ। ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਰੇਕ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਉਹ ਪਹਿਲੂਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜਾਗਰੂਕ ਕਰਵਾਵਾਂਗੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਪਹਿਲੂਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਲਿਆ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਸਰਕਾਰਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਤੁਹਾਡੇ ਰਾਈਟ ਕੀ ਨੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਸਵਾਲ ਕੀ ਨੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਗੱਲ ਕੀ ਨੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਕੰਮ ਕੀ ਨੇ, ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਰਕਾਰਾਂ ਤੋਂ ਕੀ ਰਾਈਟ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ। ਇਸ ਹੀ ਸਿਲਸਿਲੇ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਤੋਰਦੇ ਹੋਏ ਅੱਜ ਪਹਿਲਾ ਐਪੀਸੋਡ ਅਸੀਂ ਸ਼ੂਟ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਦਵਿੰਦਰ ਪਾਲ ਜੀ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਅਤੇ ਜੋ ਕਿ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜੁਝਾਰੂ ਲੀਡਰ ਵੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਰ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਜੀ। ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ, ਧੰਨਵਾਦ। ਭਾਜੀ ਦਵਿੰਦਰ ਜੀ, ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਸ਼ੋਅ ਦਾ ਨਾਮ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣ ਹੀ ਲਿਆ ਵੀ ਜੇ ਸਰਕਾਰਾਂ ਚੰਗੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ। ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, ਬਿਲਕੁਲ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਜੀ ਇਹ ਗੱਲ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਸਰਕਾਰ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਦਿੱਲੀ ਦੀ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ, ਆਲ ਓਵਰ ਸਾਰੀ ਸਰਕਾਰਾਂ ਦੀ, ਪੰਜਾਬ ਇੰਡੀਆ ਦੀ ਸਰਕਾਰਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਜੇ ਸਰਕਾਰਾਂ ਚੰਗੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਤਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਰਾਈਟ ਕੀ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਸੀ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਹਿੱਤ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਹੁੰਦੇ। ਦੇਖੋ ਜਿਹੜੀਆਂ ਜੇ ਸਰਕਾਰਾਂ ਚੰਗੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਜਿਸ ਵੀ ਮੁਲਕ ਵਿੱਚ ਕਹਿ ਦਈਏ, ਕਿਸੇ ਵੀ ਕੰਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੋਂ ਦੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਚੰਗੀਆਂ ਉੱਥੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਆ। ਜੇ ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਆ, ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਕਿੱਡੀ ਵੀ ਮਹਿੰਗਾਈ ਹੋਵੇ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਬੰਦੇ 'ਤੇ ਵਜਨ ਨਹੀਂ ਬਣ ਸਕਦੀ। ਜੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰ ਲਈਏ ਕਿ ਚਲੋ ਕੈਨੇਡਾ ਲਾ ਲਓ ਜਾਂ ਅਮੈਰੀਕਾ ਲਾ ਲਓ, ਕੈਨੇਡਾ ਦੀ ਹੀ ਗੱਲ ਕਰ ਲਈਏ, ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੇ ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਸਿਰਫ ਜੋਬ 'ਤੇ ਜਾਣ ਲਈ ਕੋਈ ਗੱਡੀ ਰੱਖਣੀ ਪੈਂਦੀ ਆ ਅਤੇ ਘੱਟ ਤੋਂ ਘੱਟ ਨਵੇਂ ਬੰਦੇ ਲਈ $400 ਇੱਕ ਸੋਰਸ ਆ, ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਦੇਖ ਲਈਏ ਕਿ 25% ਉਹਦੀ ਤਨਖਾਹ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸਿਰਫ ਗੱਡੀ ਦੀ ਇਨਸ਼ੋਰੈਂਸ ਵਿੱਚ ਚਲੇ ਜਾਂਦੀ ਆ, ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਇੱਥੇ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਨਾ ਹੋਣ ਕਰਕੇ ਸਾਨੂੰ ਪੈਟਰੋਲ ਮਹਿੰਗਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ, ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਨਾ ਹੋਣ ਦੇ ਕਰਕੇ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਮਹਿੰਗਾਈ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਮਾਰ ਪੈ ਰਹੀ ਆ। ਬਿਲਕੁਲ ਚੱਲ ਸਾਹਿਬ, ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕਹੀ ਹੈ ਵੀ ਜੇ ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਸ਼ਾਇਦ ਇਹ ਮਹਿੰਗਾਈ ਸਾਨੂੰ ਚੰਗੀ ਲੱਗਣੀ ਸੀ, ਹੈ ਨਾ, ਓਬਵੀਅਸਲੀ। ਪਰ ਜੇ ਸਰਕਾਰਾਂ ਚਾਹੁੰਦੀਆਂ ਵੀ, ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਹਮੇਸ਼ਾ ਦੱਬ ਕੇ ਰੱਖਿਆ ਫਰੀ ਆਫ ਕੋਸਟ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇਣੀਆਂ, 18 ਰੁਪਇਆ ਵਾਲੀ ਕਣਕ ਜਿਹੜਾ ਕਿਸਾਨ 20 ਰੁਪਏ ਵਾਲੀ ਕਣਕ ਉਗਾਉਂਦਾ ਉਹਨੂੰ 2 ਰੁਪਏ ਕਿਲੋ ਕਣਕ ਵੰਡਣਾ ਕਿਸਾਨ ਸਰਕਾਰਾਂ ਵੱਲੋਂ, ਪਰ ਉਹਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਨੁਕਸਾਨ ਸਾਨੂੰ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ। ਸਾਨੂੰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸਿਰਫ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਜੇ ਸਾਨੂੰ ਫਰੀ ਕਣਕ ਮਿਲ ਰਹੀ ਆ, ਫਰੀ ਸਾਨੂੰ ਖਾਣਾ ਮਿਲ ਰਿਹਾ, ਫਰੀ ਸਾਨੂੰ ਆਟਾ ਮਿਲ ਰਿਹਾ, ਫਰੀ ਸਾਨੂੰ ਦਾਲ ਮਿਲ ਰਹੀ ਆ, ਫਰੀ ਸਾਨੂੰ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਵਾਲੀ ਬਿਜਲੀ ਮਿਲ ਰਹੀ ਆ, ਤਾਂ ਸ਼ਾਇਦ ਸਾਡੇ ਸਫਲ ਜੀਵਨ ਸਫਲ ਆ, ਤਾਂ ਹੀ ਸਾਨੂੰ ਮਹਿੰਗਾਈ ਲੱਗਦੀ ਆ। ਪਰ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਕਦੋਂ ਲੋੜ ਪੈਂਦੀ ਆ ਵੀ ਸਰਕਾਰਾਂ ਇਹ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕਦੋਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਦੂਰ ਕਰਕੇ ਸਿਰਫ ਵਿਕਾਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੂਗੀ, ਤਾਂ ਹੀ ਤਾਂ ਜੋ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਮਹਿੰਗਾਈ ਨਾ ਲੱਗੇ। ਦੇਖੋ ਜੀ, ਇਹਦੇ ਲਈ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਅਸੀਂ ਨੁਮਾਇੰਦੇ ਚੁਣ ਕੇ ਭੇਜਦੇ ਹਾਂ, ਜੇ ਹੁਣ ਕਹਿ ਦਈਏ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ MLA ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਆਉਣੇ ਆ, ਜਿਹੜੇ ਅਸੀਂ ਉਹ ਚੁਣ ਕੇ ਭੇਜਣੇ ਆ, ਸਾਨੂੰ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਉਮੀਦ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਰੱਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਜੇ ਅਸੀਂ ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਦੇ ਨਾਲ ਵੋਟ ਪਾਈ ਹੋਵੇ। ਜੇ ਅਸੀਂ ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਦੇ ਨਾਲ ਵੋਟ ਪਾਈ ਆ, ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਕੀ ਮਿਲਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਦੇਖਿਆ ਹੋਣਾ ਆ, ਕੋਈ ਦਿਨ ਤਿਉਹਾਰ ਆ, 15 ਅਗਸਤ ਆ, 26 ਜਨਵਰੀ ਜਾਂ ਹੋਰ ਵੀ ਕੋਈ ਦੁਸਹਿਰੇ, ਦੀਵਾਲੀਆਂ, ਕੋਈ ਤਿਉਹਾਰ ਆਪਣੇ ਆਉਂਦੇ ਆ, ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਲੀਡਰ ਆਉਂਦਾ ਆ, ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਸਮਾਜ ਸੇਵੀ ਲੋਕ ਕਹਿ ਲਓ ਜਾਂ ਕਹਿ ਲਓ ਜਿਹੜੇ ਕੜੰਮ ਚੌਧਰੀ ਕਹਿ ਦਿਓ ਜਾਂ ਜਿਹੜੇ ਫੋਕੀ ਚੌਧਰ ਦੇ ਮਤਲਬ ਰੱਖਦੇ ਆ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਫੋਕੀ ਚੌਧਰ ਚਾਹੀਦੀ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਲੀਡਰਾਂ ਤੋਂ ਫੋਟੋ ਖਿਚਾਉਣ ਤੋਂ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ। ਜਦਕਿ ਜੇ ਸਾਡੇ ਕੋਈ ਮੋਹਤਵਾਰ ਲੋਕ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਭਾਈ ਜਿਸ ਉਮੀਦ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਉਮੀਦਵਾਰ ਜਿਤਾ ਕੇ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਵਿੱਚ ਭੇਜਿਆ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਸਵਾਲ ਕਰੋ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛੋ ਕਿ ਹਾਂ ਵੀ ਸਾਡੇ ਲਈ, ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਉਮੀਦਵਾਰ ਜਿਤਾ ਕੇ ਭੇਜਿਆ ਸੀ ਸਾਡੇ ਲਈ ਕਿਹੜੀ ਆਵਾਜ਼ ਉਠਾਈ ਆ। ਇਹੀ ਕਾਰਨ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਸਾਡੇ ਕੋਈ ਜਿੱਤ ਕੇ ਵਿਧਾਇਕ ਬਣ ਕੇ ਸਾਡੇ ਹਲਕੇ ਵਿੱਚ ਦੁਬਾਰਾ ਗੇੜੀ ਲਾਉਂਦਾ ਆ, ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਲੋਕ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੋਟੋਆਂ ਤੋਂ ਫੁਰਸਤ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ, ਦੂਸਰਾ ਲੀਡਰ ਕੋਲ ਵੀ ਬੜਾ ਵਧੀਆ ਸਿਸਟਮ ਬਣਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਲੀਡਰ ਨੂੰ ਲੈ ਵੀ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਕਾਤ ਦੇ ਮਾਲਕ ਆ, ਉਹ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਨਿੱਕਾ ਜਿਹਾ ਉਹ ਭਾਸ਼ਣ ਦੇ ਕੇ ਚੱਲ ਜਾਂਦਾ ਆ ਕਿ ਪਾਣੀ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਬਚਾਓ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਰੁੱਖ ਲਗਾਓ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਲਿਫਾਫੇ ਪੁਲਿਸ ਵਗੈਰਾ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਆ ਇਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹਨੂੰ ਜਲਾਉਣਾ ਆ, ਇਹ ਸੜਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਸੁੱਟਣੇ। ਦੇਖੋ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹਰ ਗਰੀਬ ਜਾਣਦਾ, ਹਰ ਅਮੀਰ ਜਾਣਦਾ, ਹਰ ਬੰਦਾ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਜਾਣਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਮੁਲਕ ਦੀ ਕਿੱਦਾਂ ਸਫਾਈ ਰੱਖਣੀ, ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੀ ਕਿੱਦਾਂ ਸਫਾਈ ਰੱਖਣੀ, ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਮੁਹੱਲੇ ਦੀ ਕਿੱਦਾਂ ਸਫਾਈ ਰੱਖਣੀ ਆ। ਜਦਕਿ ਵਿਧਾਇਕ ਜੋ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆਉਂਦਾ ਆ, ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਸਿੱਖਿਆ ਦੇਣ ਲਈ ਆ ਜਾਂਦਾ, ਪਰ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਦੱਸਦਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਵੋਟ ਪਾਉਣ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨੂੰ ਕੀ ਫੈਸਿਲਿਟੀਆਂ ਮਿਲੀਆਂ, ਉਹਨੂੰ ਕਿੰਨੀ ਤਨਖਾਹ ਮਿਲੀ ਆ, ਉਹਨੂੰ ਕਿੰਨੇ ਭੱਤੇ ਮਿਲੇ ਆ, ਉਹਨੂੰ ਕਿੰਨੀ ਪੈਨਸ਼ਨ ਲੱਗਣੀ ਆ, ਪਰ ਉਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਲੈਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਉਹ ਸਾਡੇ ਲਈ ਕਰ ਕੀ ਰਿਹਾ ਆ। ਇਹ ਸਾਡੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਾਗਰੂਕ ਹੋਣਾ ਪੈਣਾ ਕਿ ਅੱਜ ਮੌਕਾ ਆ ਕਿ ਸਵਾਲ ਕਰੋ ਆਪਣੇ ਵਿਧਾਇਕ ਨਾਲ, ਜੇ ਜਿੱਤ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਆ ਉਹਨੂੰ ਦੱਸੋ ਕਿ ਤੈਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਿਸ ਕੰਮ ਲਈ ਜਿਤਾਇਆ, ਤਾਂ ਤੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਕੀ ਉਮੀਦਾਂ ਰੱਖਦੇ ਆ। ਚਾਹ ਸਾਹਿਬ, 2022 ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਜੀ। ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਹੁਣ ਇਸ ਟਾਈਮ ਵੀ ਸਾਰੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਕਮਰ ਕੱਸ ਲਈ ਹੈ ਜੀ। ਬਿਲਕੁਲ, ਦੌਰ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਵੀ ਚੰਗਾ ਮਾੜਾ ਕਹਿਣ ਦਾ, ਉਹ ਆਹ ਚੰਗਾ ਸੀ, ਆਹ ਮਾੜਾ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਚੰਗੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਮਾੜੇ ਹੋ, ਇਹ ਚੰਗਾ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਮਾੜੇ ਹੋ, ਲਗਭਗ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਮਾੜਾ ਚੰਗਾ ਕਹਿਣ ਦਾ ਦੌਰ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ,
लड़ाई दे विच कहिंदे उहदे नाल वी दो शेरां दी जां दो भेड़ां दी लड़ाई दे विच नुकसान किहदा हुंदा आ वोटर दा ठीक है नी बिल्कुल असल दे विच की आ वी जे अज लड़ाइयां इह चीज़ां दी हो रहियां ने क्योंकि विकास की गल नहीं हो रही एक एम एल ए जितदा आ लगभग लख रुपया डेढ़ लख रुपया सैलरी मिल जाती उहनूं बिल्कुल एम पी जितदा उहनूं लख डेढ़ लख सैलरी मिल जाती है बिल्कुल ते जिहड़े साडे जिहड़े जिहड़े हैगे अपने टीचर्स ने उहनां नूं डंडे पैंदे ने देखो कितने ना कि जोड़े है वो जिम्मेवार असी खुद हाँ क्योंकि तुम ये देखो कि जो भी हम 5 साल बाद इलेक्शन जी विधानसभा की होंगी आ अज तो 5 साल पहले आप देखिए अकाली सरकार का राज सी जी बिल्कुल अकाली सरकार तो पूरी तरह नाल मैं कह सकता हाँ कि जिन्ना मतलब सफाया होया ना अकाली सरकार का 217 के पूरी तरह नाल लोगों ने दुखी हो के अकाली सरकार जिहड़ा सी उह नकारिया ते कांग्रेस सरकार जिहड़ी आ उहनूं सत्ता विच लैके आंदा और कांग्रेस सरकार सत्ता विच आउण दा एक इह वी सी कि कुछ इस कांग्रेस सरकार दे जां कैप्टन साहब दे कह लो कुछ लोगों नाल कीते हुए वादे जिहड़े कि आपां इह समझदे हां कि इक नाम मात्र थोड़े मोटे जिदा थोड़ी गिनती दे विच कुछ पूरे होए आप ये नहीं कहने नहीं होए पर ज़्यादा जिहड़े वादे जिहड़े आ गल्लां विच ही रह गए आ सो अज 2022 आ रहा अगे 2022 दे विच साडे लोग जिहड़े आ उह छेती भुल जांदे आ कि जिन्हां नूं असीं नकार के आए सी जे असी फिर उन्हां दी झोली विच दुबारा पैना है तो फिर की लोड़ सी उन्हां दा सवाद पहलां आपां देख चुके हां उन्हां दे सवावां पहलां देख चुके हां सो इत्थे तो मैं बेनती भी करनी चाहुंदा हां कि जिन्हां नूं आपां एक वारी देख लिया तो दूसरी वारी किसी नवें नूं मौका दे देना चाहीदा सर मौका तो ठीक है ओबियसली बिल्कुल देना चाहिए पर जिहड़ियां सरकारां दीआं जिहड़ियां नीतियां ने सरकारां दे कम करन दी नीति आ असीं पेट्रोल की गल कर दिंदे आ डीजल की गल कर दिंदे आ वी जिहड़ा साडे कोल जिहड़ा सूबा टैक्स जिहड़ा असीं हैगा आ सूबा टैक्स भी लगभग काफ़ी ला दिंदे आ 30-35 रुपये टैक्स सूबा टैक्स भी लगता है बिल्कुल अरविंद केजरीवाल जी जो दिल्ली की गल करिए उन्होंने बिजली माफ 300 जूट 200 जूट बिजली माफ है काफ़ी फैसिलिटी लोगों के लिए उत्थे दित्ती हुई है पर जेकर टैक्स जिहड़ा उत्थे सूबा सरकार का जिहड़ा टैक्स है वह भी तो हटा के डीजल का रेट घट किया जा सकता कि नहीं देखो जिहड़ा कोई एक सेवावां है ना उन्होंने आप कह दईए कि आपे तो भी कह सकते हैं कि जिहड़ियां फ्री दियां सहूलतां चलो मैं मानदा कि आप समझते हैं कि हाँ भी वो नहीं चाहिए पर कई बार एक कोई रुजगार है जो रुजगार भी किसी को देना तो एकदम जो मैं समझा पूरे पंजाब में रुजगार जिदा कैप्टन साहब कहिंदे सी सारे नौकरियां मिल जाणगियां ये बिल्कुल गलत है घर घर नौकरी नहीं मिल सकती सी ना अगे वास्ते मिल सकनी आ सो सानू की चाहिए आ कि जिन्ना चिर जिस परिवार को पक्की नौकरी नहीं मिलती उन्ना चिर उन्होंने जी बनती जो सहूलत आ अगर सरकार देंदी भी है तो कोई माड़ी गल नहीं है कि जिन्ना चिर कोई रुजगार नहीं है पर अगर सरकार घर घर नौकरी नहीं तो मतलब पढ़े लिखे जो बच्चे देखो जब देखते हैं कि बच्चे पढ़े लिखे सारे कनेडा अमेरिका इंग्लैंड तुरे जाते अगर अज सारी जी पढ़ी लिखी जनरेशन जो सारी बाहर चल गई साढ़े को डॉक्टर कितों लियावे असी अपने इंजीनियर कितों लियावे असी अपने वकील जज कितों लियावे सो सरकार को इस चीज़ का बहुत ध्यान देना चाहिए कि जोड़े पढ़े लिखे साडे विद्यार्थी आ पढ़े लिखे लोग आ बहुत है साडे पंजाब दे विच उन्हां नूं जिहड़ी आ उह जरूर आ कि नौकरी जिहड़ी पहल दे आधार ते होनी चाहीदी आ इंडिया नूं गुमराह इंडिया दे जिहड़े लोग ने जिहड़े इंडिया दी जनसंख्या है इंडिया दे जिहड़े गरीबी तबके दे लोग ने जां जिहड़े वड्डे तबके दे लोग इहनां नूं क्यों गुमराह कीता जांदा तुहानूं जॉब देंगे तुहानूं असीं रुजगार देंगे इहदे बशर्ते उल्ट जे असीं गल करिए अपने पंजाब च अपने इंडिया दे विच इक IPS ऑफिसर जिसने बंदे ने पढ़ाई करके अपने आप नूं बहुत उच्चा किया हुंदा एक अनपढ़ बंदरा मंत्री बन जाता तो उस बंदे नूं जाके सलूट मारना पैंदा उस बंदे नूं तुहानूं लगता भी यह कमियां कितना कितने साडे देश नूं खोखला कर रही ने भी एक अनपढ़ बंदा मूहरे कुर्सी ते वड्डे कुर्सी ते बैठा होया ते एक IPS ऑफिसर जिहड़ा हैगा उहनूं सलूट कर रहा जी सर तुसीं साडे तों साडे महापुरख हो आखिर लगता कितना कितने ये चीज़ों दूर करना चाहिए जिवें लाल बत्तियां गड्डी तों हट चुकियां ने यह भी चीज़ा खत्म होनी चाहिए भी जिहड़ी एजुकेशन परपज़ आ अगे वधे तां जो लोगों को भी कुछ सोचण का मौका मिले देखो बाहरले मुल्कां दा ते साडे मुल्क दा यही फर्क आ कि अगर बाहर जिदा कह लो कि उत्थे जे प्रेजिडेंट भी है ना जे कोई कितने भी मतलब अपने कह लो कोई काम किसे जॉब कितने भी काम से जाते जिदा कह लो कि कितने शॉपिंग सेंटर च भी जाते तो लाइन में लगते वो मतलब उत्थे लाइन च लगते आ फर्क की आ कि साडे लोग जिहड़े इत्थे पंजाब दे लोग आ इत्थे जिहड़ी नागरिकता मिलती है किसी नूं आपां कह सकते हैं कि जिहड़ा
अमेरिका का तो साढ़े जो इंडिया का बहुत फर्क आ उत्थे जे किसी नागरिकता उत्थे दी मिलती आ तो उन्हों पूरी तरह के नाल जरा बारे जानकारी होंगी कि साढ़े मुल्क सिस्टम की आ एक जे सिटीजन साहब कोई बंदा लैंदा बाहर जाके अमेरिका के बच्चे गल करते हैं उत्थे सवाल पुछते हैं बेशक तू कोई बंदा पांच सत्त दस मत पढ़िया आप कहने यार तैनू इंग्लिश नहीं आती पर उत्थे सवाल पुछते पुछते हो वाज द फस्ट प्रेजिडेंट इन अमेरिका वो दसना पैंदा आ कि जॉर्ज वाशिंगटन घरों याद करके जाना पैंता उन्होंने दसना पैंता कि मैंने इस मुल्क बारे पता आ वो पुछते हो मैंने कलर इन अवर फलैग उन्होंने दसना पैंता कि रैड वाइट एंड ब्लू ता करके उन्होंने पता कि मैंने सवालों के जवाब देने पैने आ हो मैंने स्ट्रैप्स इन अवर फलैग दसना पैंता कि 13 स्ट्रैप्स आदा मतलब की आ कि जो पहलियाँ 13 स्टेटा से उन्होंने याद के बच्चे 13 मतलब इस तरह ही आ कि हो मैंने स्टार इन अवर फलैग 50 इस तरह मतलब वो कले कले का सेंटर किन्ने आ एक स्टेट बच्चे किन्ने पूरी जानकारी जदों उ पता लग जाता कि पूरी जानकारी जिन्होंने मुल्क के बारे आनू कहते चल बे यू आर पास तो तू अज तो सिटीजन आ तो साढ़े सिटीजन कि मिलती जी सरकार देखदिया दबदबा बनाओ शहर के पिंड सरपंच आ शहर के नगर कौंसलर है नगर कौंसलर अनपढ़ कौंसलर बन गया किसी भी प्रवासी भारती किस पास का भी रहने वाला उन्होंने एक फार्म से स्टैंप ला दी उस स्टैंप लाने बाद बनया साडा आधार कार्ड वो आधार कार्ड ला के सानू की बनना 18 साल तो उपर उम्र आधार कार्ड से चल वोटर कार्ड बन गया वोटर कार्ड तो बाद दोनों आईडिया दिखा के बैंक जाओ तो जो अकाउंट खुल गया ये तीन ही चीज़ा ला के तुम्हें की मिल गया जी इंडिया का पासपोर्ट इंडिया के पासपोर्ट का मतलब नैशनैलिटी इंडिया सो सानू ये चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए साड़ियां सरकारां कोल भी ये सिस्टम नहीं है कि जिन्हों असी नैशनैलिटी दे रहे हैं कि उन्होंने असी अपने मुल्क बारे कुछ दस्या जाए तो सानू साडे अधिकारां बारे कोई वो तो बिल्कुल ही है नहीं कि किसी अधिकारा बारे कोई जानकारी देने वाला बहुते मंच भी मैं देखिया कि थोड़े समय की खेड बन के रह जाते साडे अधिकारा की जिहड़ी जानकारी आ उतों लोकी वांझे होण करके ही असी जिहड़ी अखां ते वो पट्टी बन्नी फिरते हैं चल साहब अज के टाइम के बिजनेस बन चुकी है राजनीति एक बिजनेस बन चुकी है बिल्कुल भी कुछ इनवैसमेंट शुरू करते हैं इनवैसमेंट करके इन्ना क पैसा मेरे को 2000 करोड़ रुपया है किसी चंकी पार्टी तो खड़ के आप लीडर बनते हैं उस तो बाद की है जी आप पेंशन भी लग जानी है सारी उम्र की पेंशन लग गई पांच साल असी सैलरी लै लेनी है उस तो बाद उपरों बथेरा कमा लेना है पर यह सोच जी है यह सोच सिर्फ राजनीति दे विच ही खत्म क्यों हो जाती है ये लोगों के कमां करां तक क्यों नहीं पहुँचती क्यों असी जो 1,00,000 रुपया असी कमावे तो वह फायदा जोड़ा है वो लोगों को तक क्यों नहीं पहुँचाते असी लोगों को सिर्फ असी गरीबी के दब के क्यों रखना चाहते हैं उन्होंने एजुकेशन क्यों नहीं देना चाहते देखो तुसी भी देखिया होना कि अज तक तुसी कोई भी विधायक ऐसा देखिया जिहड़ा एक बार इलेक्शन जित जाता जे को काम चजना नहीं भी हो सके तो दूजी बारी वह झंडा फिर बुलंद हुंदा तीसरी बारी फेल हुंदा चौथी बारी नूं 20 साल हो जाते हैं जे थोड़ा सियाणा भी हो मतलब कह सकते कि जो सियाणी भी उम्र च जाण लगा फिर उहदा पुत तैयार हुंदा फिर उहदा पोता तैयार हुंदा जिहड़े बाकी लोग सेवा करनी चाहुंदे आ उहनां दा कदी देखिया कि उह लोग कदी भी हाँ भी मंत्री बन जाण जां कदी भी उह MLA जां MP बन जाण उहदा कारण इह आ कि पार्टियां नूं भी इक जिदा कह लो एक नाम मिल जाता एक चेहरा मिल जाता पार्टियां भी बिल्कुल भी मैं समझता पंजाब दे नाल किसी के हित दे नाल कोई मतलब नहीं है अपनी पार्टी जितने दे नाल मतलब है अज आप देख ही रहे हैं की हो रहा कि जिहड़ी सरकार नू पिछले 2017 विच चंगी तरह नाल नकारिया पंजाब ने ते अज उही सरकार जिहड़ी BSP दे नाल समझौता कर रही है कारण की है कि हथ पले मार रही है ये साडे लोगों नू समझ होनी चाहिए आ कि जिहड़ी सरकार आप डुबी हुई आ वो दूसरे का सहारा ला लैके तुहानू लुट्टण आ रही आ उस तो सावधान रहना चाहिए ता कि पता लग जाए कि जे दो सरकार एक दूजे न मिलदियाँ दो पार्टियां मिलदियाँ बेशक चार भी मिल दें साडे लोगों नू जागरूक होना चाहिए कि असी किसी की जिहड़ी चाल है वह नहीं चलन देवांगे चल सर जिताउणा तां जनता ने आ बिल्कुल भी वोट जनता पाऊगी तो जितूगे बिल्कुल ये पार्टियां नाल संबंध बना के की साबित करना चाहते हैं भी हाँ भी उहदी वोट भी सानू पै जाऊगी ता करके जितीए कहते हम तो डूबे हैं साजन तुमको भी ले डूबेंगे देखो अपां जिहड़ा बंदा किसी पार्टी नाल जुड़िया वह किसी ना किसी गल्लां तों उहनां नाल प्रभावित हुंदा आ जां तां मतलब यह नहीं कि उहनूं चंगे कम्मां तों प्रभावित हुंदा आ कि जिद्दां आपां कह लो कि कोई बंदा किसी गुरू दे लड़ जदों लगदा आ तो उहनूं उही गुरू चंगा लगदा जिहदी उह व्याख्या सुणदा आ जिहदा भी सत्संग सुणदा आ उहनूं अपना ही गुरू चंगा लगणा आ क्योंकि उहदी व्याख्या जिहड़ी आ इंसान दे अंदर दो तरह दीआं मैमरीआं इक शोर्ट मैमरी एक लौंग मैमरी दे विच उह चीज़ पाई जांदी आ कि जिहड़ी साडी पार्टी आ
उस तो वधिया कोई होर सेवा वाली पार्टी नहीं है तो साढ़े वड्डे ने जो साढ़े सानू सेहत देने वाले ने जो कुर्बानियां कीतियां वह लोंग मैमरी में पा दी जाएँ जिहदा कि कैश किया जाता जो पार्टियां एक दूजे के नाल मिलदियां है। ओके चल सर हम शो चलते चलते पहले तुम्हें बधाई भी दे दिए कि फाइनली थोड़ा जिहड़ा एक पंजाब के सीएम का चेहरा जिहड़ा सी सामने आ गया। बिल्कुल शायद अनाउंसमेंट तो हजे थोड़ी देर बाद सामने आऊगी। बिल्कुल जी लगता भी हुण भगवंत मान नूं चेहरा बना दिता गया आ भी हुण भी आने वाला समा जो 2022 आ वाकई भी पंजाब नूं एक लीड लै जाणगे क्योंकि 300 जूंटा की गल करती है भी फ्री हो 301 जूंटा होगी तो बिल करांगे भी क्यों नहीं ये गल करते हो भी हाँ भी असीं पिंड दे असीं लोकां नूं रुजगार देवांगे वो 300 जूंट छड़ो 3000 जूंटा बिल भी पे करूँ। देखो पहले तो इस गल की खुशी जी कि जो भगवंत मान की गल करिए मैं समझदा सानू पंजाब नहीं जे पंजाब तो असी बाहर भी कितने जाते हैं सानू उत्थे जे कोई लोग सभा आवाज़ उठती आ उत्थे भगवंत मान का नाम मैं समझदा भी पहले नंबर पर सुनने नू मिलता नहीं तो साढ़े भी तो MP बनते ही है ना साढ़े जिला जलंधर MP की कभी आवाज़ नहीं सुनी कभी सुने नहीं भी किहड़े मुल्क किन्ने बच्चे फसे हुए आ किन्ने दुखी लोग बाहरले मुल्कां च फसे हुए आ धोखा खा चुके आ कि साढ़े तो MP नू कभी पता ही नहीं भी हाँ भी असं भी छुड़ा के लियाने कभी अपने हल्के कभी गेड़ा लगा हो कभी देखा नहीं तो भगवंत मान बारे तो आप पूरे पंजाब भी सुनते हैं कि अज भगवंत मान चंडीगढ़ है अज भगवंत मान जलंधर है अज भगवंत मान अमृतसर आ सो द राइट बनता जे पार्टी उन्होंने चेहरा बनाया तो साढ़े आम आदमी पार्टी में बड़ी खुशी की लहर है इस चीज़ की बहुत वधिया। हुण गल आ गई भी जिहड़ा तुसीं गल कीती 301 जूंट 300 जूंट जिहड़ियां देणियां ने कि रुजगार ना देईए लोकां नूं जिहड़ा रुजगार मिले जां कि कमा के 3000 जूंट भी बिल जिहड़ा हैगा बिल देण फ्री देण दा कितें लगता भी हाँ भी ये भी आम बात जी दूजिया पार्टियां दे विच ही उहदी चाल दे विच चली जा रही है कितना कितने नुकसान हो सकता है। देखो ये तो मैं एक पहला स्पष्ट कर देव कि दिल्ली का तो इतने का जोड़ा एक फर्क है 300 जूट महीने की कहने अपने वैल आता 2 महीन बाद इतने आप समझ लीए कि जोड़ा वैल आ जो 2 महीनों के बाद अपना जो 650 यूनिट चलती आ जोड़ा वैल आ 600 जूट तो नहीं आऊगा सिर्फ 50 यूनिट तो ही जोड़ा वैल आऊगा। इस बारे जो स्पष्टीकरण है भगवंत मान जी ने पहल भी काफ़ी बारी वक् वक् चैनल से यू दिता हो जिस 2 महीनों के 650 चलती आ तो जो वैल आ 600 जूट का नहीं आऊगा सिर्फ 50 जूट का वैल आऊगा। मैं क्या जी तुम अगे देखो जो असं कितने पैर रखते हैं ना जो असी जे आप समझ लीए कि एक पेशेंट है डॉक्टर को जाता जे पेशेंट नूं 7 बीमारियां पहले डॉक्टर नूं पता मैं किहड़ी बीमारी का इलाज पहला करना सो ये पहली बीमारी है जो रुजगार नहीं है तो लोग कितों खाण जे रुजगार नहीं है तो वैल कितों देण सो ये मैं समझदा कि बहुत वधिया उपराला केजरीवाल साहब का कि उन्होंने स्पैशली कहा आ कि कैप्टन साहब के वादे नहीं केजरीवाल की गरंटी आ जिन्ना चर बाकी पंजाब नूं पैरां ते आउण लई उन्होंने ये भी दस्सिया कि 3 साल देखो अज केजरीवाल कह सकता कि जिदा कैप्टन साहब कहिंदे सी 4 हफ्ते विच नशे का लक तोड़ के रख दूंगा केजरीवाल अज कह सकता सी कि मैं 4 हफ्तों के विच तुहानूं जी घर घर जिहड़ी बिजली जिहड़ी 24 घंटे कर दूँ पर नहीं केजरीवाल साहब ने इक्को गल कही आ कि जिहड़ी 24 घंटे बिजली करनी आ उहनूं थोड़ा समां लगेगा पर जिहड़ा फ्री बिजली करनी आ वह जिहड़ा पेन आ जदों हरे हथ हरे रंग का पेन हथ विच आया तो सब तो पहला बिजली जिहड़े बिल माफ करन ते चलूगा सो इस गल्लां दे इहनूं आपां समझ सकते हैं कि जदों भी कोई नवी सरकार आउंदी आ सवाल तो उहदे नाल ही कीते जांदे आ। मैं भी तुहाडे चैनल राही कहना कि जदों आम आदमी पार्टी की सरकार आ गई जिन्ने समय विच उन्होंने कहा आ कि बिजली माफ़ होगी तो वाकई माफ़ होगी अगर जिन्ने समय के उन्होंने कहा कि बिजली 24 घंटे होगी तो 24 घंटे होगी हो सकता 2022 तो बाद 2027 केजरीवाल जी इन्नी गल कह दें कि हुण मिल गया तुहानूं घर घर रुजगार अज तो बाद बिजली भी जी तुहानूं बिल देना पवेगा अज तो बाद हर तरह के जिदा खर्चे आ जायज खर्चे जोड़े आ वह केजरीवाल सरकार ला दे तो मैं समझदा पंजाबियों इस चीज़ का बुरा नहीं मनाना चाहिए जिन्ना चिर घर घर रुजगार नहीं तो जी कुछ भी सहायता वह पार्टियां जे वादे कर दी तो केजरीवाल की सरकार अमल रूप दी है तो मैं कहना कोई माड़ी गल नहीं है। अच्छा साहब जापान के सरकार सलाह करती है जाके अपने जोड़े उन्होंने मशुरा दी फैक्ट्रीज में जोड़िया उ इंडस्ट्रीज़ में सलाह दी भी तुम जी जॉब 6 दिन की आने 5 दिन कर दो लोगों 2 दिन की जॉब की छुट्टी दे दौ भी जो कि लोग जो पैसा जो गवाते हैं वह खर्चे भी जाए कि वो अपनी फैमिली ना कितना कितने बैठ सकन गलबात कर सकन उन्होंने टाइम स्पेंड कर तो साढ़े इतने उल्टा होंगे भी हाँ भी इतने सिर्फ तो सिर्फ घरों में बिजली के कट ला दो आ कर दो कर दौ साड़ी सरकार लोगों उस उन्होंने बराबर तक क्यों नहीं पहुँच सकती साड़ी सरकार जेकर सानू लगता भी किसानों के कानून जोड़े है किसानों के हक तो नहीं है
ਤੇ ਆਖਿਰਕਾਰ ਕਿਉਂ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਤੇ ਟਾਲਮਟੋਲ ਕਰੀ ਜਾ ਰਹੇ ਆ ਕੀ ਚੱਕਰ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਖੋ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਬਾਹਰਲੇ ਮੁਲਕਾਂ ਮੁਤਾਬਕ ਸਾਡੇ ਇੰਡੀਆ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਮਹਿੰਗਾਈ ਬਹੁਤ ਘਟ ਆ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਬਾਹਰਲੇ ਮੁਲਕਾਂ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਜਿਹੜੀ ਆ ਮਹਿੰਗਾਈ ਬਹੁਤ ਘਟ ਆ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਰ ਜਿਹੜੀ ਬਿਮਾਰੀ ਦੀ ਜੜ ਆ ਉਹ ਹੈ ਰੋਜ਼ਗਾਰ साढ़े मुल्क रुज़गार ना होने करके देखो बाहर महंगाई इन्नी है तुम अपना कोई चाचे ताए का पुत या भरा ज कोई रिश्तेदार बाहर कनेडा अमरीका गया होना तुम देखा होना मैं तो इस लाइफ में बहुत नेड़े होकर देखा कि जो बार बंदा अठ घंटे काम करके आता ना जी वो ये भी सोचता कि अठ घंटे काम करने के मेरे घर का गुजारा बिजली का बिल गड्डी की कह लो इंसोरस गड्डी की पेमेंट या कह लो घर का ग्रोसरी वगैरह सारे खर्चे जोड़े पहली जॉब के नाल बंदा नहीं चला सकता सो की करता कि अठ घंटे तो बाद लभदा कह देता कि हाँ भी बाहरले बंद बाहरले मुल्क जी दो दिन छुट्टी आ भाजी कोई छुट्टी नहीं डबल जॉबा लोग कर रहे ता रुजगार चलता जेड़े लोग एन आर ए वीर आ जे इतने इंडिया के बच्चे असी पंजाब देखिया इतने बहुत पिंड इदा के साडे उपल खालसा कह लीए नवा पिंड कह लीए बीरपंड कह लीए जिन्हें एन आर ए वीर इतने अपने पिंडा जे विकास एन आर आई पैसे के नाल जो इतने कर रहे पिंडा के सिर्फ तो सिर्फ उन्होंने डबल जॉब तो उन्होंने खून पसीने की कमाई का वो पैसा जोड़ा इतने पंजाब सरकार चंगी होवे तो शायद एन आर आई वीरों सा इतने जोड़ा वो अपनी रोटी चाहती खान इतने पिंडा के बहुता इन्ना हमला मारन की लड़ नहीं पर जो साड़िया सरकार एन आर आई वीर इस मिट्टी ने जुड़े हुए होने करके जी वो बद तो वह अपने पिंडा जोड़ा आ सधारण कारण में लगे हुए आ ओके जाते जाते चाल साहब एक गल का जवाब जरूर मैं तुहाडे को पूछना चाहूँगा कि कैप्टन साहब ने तो लक तोड़ना सीगा महंगाई का लक तोड़ना सीगा नशे का लक तोड़ना सीगा बेअदबी मामलों नूं नहीं होण देना पर इत्थे उल्टा हुंदा आ वी जिहड़े विचारे जिहड़े हैगे आ टीचर्स ने उन्हां दे लक तोड़े जांदे ने डंडे मार मार के किसानां दे नाल तुसीं देख लो कितें पछाड़ा हो रिहा कितें कुछ हो रिहा आखिरकार जदों तुहाडी सरकार तुसीं कहिंदे हो वी जे तुहाडी सरकार आउंदी आ पंजाब दे विच ते कोई लक तोड़न वाली कोई स्कीम तां नहीं आ रही देखो मैं तो अपने वाले एक पंजाब सरकार को बेनती जरूर करूँगा कि अज जे टीचर आ उन्होंने अपना हालात जिते घर घर नौकरी देंगे आप गल करते हैं वादे किए थे अज जे लोग कच्चे तौर पर डीसी रेट से 4,000-5,000 टीचर जे जॉबा इस उम्मीद से वो कच्चे तौर पर जॉबा कर रहे हैं कि आने वाले समय में सरकार जी सू भी जी कोई रुजगार मिलेगा तो असं अपने जो बच्चे आल मान लो पालेंगे तो सेम इदी आप कह लो सफाई कर कर्मचारियों का भी अज आप देखते हैं कि पूरे पंजाब के हड़ताल चल रही कच्चे लोगों को पक्के नहीं की जा सकते कोई सरकार कर सकती तो तुम ये सोचो घर घर रुजगार की आप कितों उम्मीद रख सकते हैं हूँ तो मैं यही गल कहूँगा कि कैप्टन साहब तो कोई बिल्कुल भी मंग करने की कोई जरूरत नहीं है साडे पंजाबी वीर कि पंजाब के सानू क्योंकि हूँ तो 4-6 महीने रह गए हूँ तो उही गल आ कि इकट्ठा कर लिया मदारी आ समान जिंदगी की शाम पै गई हूँ जी कैप्टन सरकार कांग्रेस सरकार जी उन्हों की शाम तो ऑलरेडी पै गई आ 2022 के जो लोग आ नवा सवेरा लियाणगे तो आम आदमी पार्टी की जी सरकार बनाएंगे तो कुछ जी नवी उम्मीद जी नवा पंजाब जरा उम्मीद के 2022 की शुरुआत करा बहुत बहुत धन्यवाद थोड़ा चाल साहब ये साढ़े चाल साहब जी जिन्होंने किसान बड़े विवेकी अपने सवालों के जवाब दिए ने भी जे सरकार चंगी होंदिया तो शायद पंजाब के कुछ अच्छे हालात चंगे होंगे एजुकेशन का लैवल कुछ वधिया होंगे घर घर नौकरियों के हालात कुछ चंगे होंगे जेडे अजक लोग जेडे नौजवान पीढ़िया नशे के ग्रस्त आ शायद अज वो नौजवान पीढ़िया पे कमांदारों को लैके सिंसीयर होंगी ता जो कि अज पंजाब किसी होर नवे पास मोड़ करता पर शायद 2022 जी चोणा आने वाले शायद ये कुछ ना कुछ नवी तब्दीली आए तो इसे ही उम्मीद के नाल असीं आगे रहने बहुत बहुत धन्यवाद जी धन्यवाद।